नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल आयुर्विज्ञान समाधान में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप हमारे चैनल के नाम आयुर्विज्ञान समाधान से ही समझ सकते हैं कि हमारा ये चैनल पूरी तरीके से आयुर्वेद और उसके द्वारा होने वाली बीमारियों के इलाज को समर्पित है। दोस्तों, हम आपको बता देना चाहते हैं कि आयुर्वेद के माध्यम से आप हर तरीके की बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, चाहे वो बड़ी से बड़ी बीमारी हो या फिर छोटी से छोटी बीमारी। दोस्तों, अगर कोई भी व्यक्ति हमेशा स्वस्थ, दीर्घायु और शतायु जीवन जीना चाहता है तो उसे आयुर्वेद की पद्धतियों के अनुसार ही जीवन जीना चाहिए, क्योंकि इन्हीं पद्धतियों और आयुर्वेद का नियमों का पालन करते हुए ही हमारे ऋषि मुनि, हमारे पूर्वज, हमारे परदादा लोग न सिर्फ हज़ारों वर्षों तक और सैकड़ों वर्षों तक जीते थे, बल्कि हमेशा स्वस्थ भी बने रहते थे और हर तरीके की बीमारियों से उनका कोई भी पाला नहीं पड़ता था। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी नाक जुकाम से बंद हो गई है तो आपको क्या क्या घरेलू उपचार अपनाने चाहिए। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारे द्वारा अपलोड की जाने वाली रोज़ की वीडियोस को मिस न करने के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो आइए जानते हैं, जुकाम से अगर नाक बंद हो गई हो तो आपको क्या उपचार करना चाहिए। आपको क्या करना है, 10 ग्राम अजवाइन को तवे पर हल्की आंच से भूनना है और भूनते समय आपको ये ख्याल रखना है कि वो जले ना, क्योंकि अगर ये जल जाएगा तो बिल्कुल भी आपकी मदद नहीं करेगा। आपको इसको भून लेना है और इसको रुमाल में रखना है और इसको रुमाल में बहुत ही जल्दी रखना है, जिससे कि इसकी जो महक है वो उड़ ना जाए। और इसको दिन में बार बार सूंघना है। इससे क्या होता है, जो जुकाम के कीटाणु होते हैं वो मर जाते हैं, जो नाक की गंदगी होती है वो दूर हो जाती है और जो जुकाम में नाक बंद हो गई होती है वो भी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, ये था, अगर आपकी नाक बंद हो गई है तो इसको आप जल्दी से जल्दी कैसे खोल सकते हैं और जुकाम से कैसे निजात पा सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद।